ये है केथरिया के रोड पे के पानी। और खतर में भैया इस रोड पे नल का पानी लीक करने से पूरे रोड पे पानी लगा रहता है पर ही यहाँ अटेंशन। और ये रोड भी टूट चुका है और देखिए यहाँ पे गड्ढा भी है। यहाँ के मुखिया जी को दिखाई नहीं देता है। आइए ना। यहाँ के बहुत सारे लोगों ने मुखिया जी को जाकर कंप्लेन की इस रोड के बारे में, पर ये रोड नहीं बना रहे हैं। बिहार में क्या यहाँ के मुखिया जी सिर्फ घोटाला करेंगे या रोड भी बनवाएंगे? बिहार के हर जगह का मुखिया का यही हाल है, जब वोट लेना रहेगा तभी ये रोड याद आएगा, जब वोट खत्म हो जाएगा तो रोड बनवाना भूल जाएगा। की माटी बंजर है। अब सवाल ये बनता है कि कब बनेगा ये रोड, कब मिलेगा इस रोड से लोगों की राहत। फर्क ना है हसुआ का। लोग मजबूर है इस रोड से आने जाने के लिए, पर यहाँ के मुखिया जी रोड बना नहीं रहे हैं। आइए ना हमरा बिहार में।